सर कल 3 राज्य का चुनाव परिणाम आ रहे हैं, विपक्षी काफ़ी फीलगुड में है, उनको लगता है कि बीजेपी हार रही है। क्या आपको लगता है कि ऐसा विपक्षियों को खुश होने का कोई अवसर है? मुझे लगता है कि ये फीलगुड जो विपक्षियों का है वो गुड फील करेगा या नहीं करेगा वो तो भविष्य बताएगा। हम तीनों ही राज्यों में और लगभग सभी चुनाव में जहाँ जहाँ हम चुनाव लड़ रहे हैं वहाँ बहुत अच्छा प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी का रहा है। तीनों ही राज्यों में जहाँ हमारी सरकार थी वहाँ निश्चित रूप से हमारी सरकार बनने जा रही है और दक्षिण में हम अब बहुत बेहतर प्रदर्शन करके आगे चल रहे हैं और मुझे विश्वास है कि एनडीए के कई घटक दल दक्षिण, उत्तर, पूर्व, पश्चिम नरेंद्र भाई मोदी का साथ देंगे और आने वाले लोकसभा चुनाव में इस देश में फिर से नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बनेगी। भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व और एनडीए के नेतृत्व में वो सरकार जो हमारे रणनीतिकार अमित शाह जी है, निश्चित रूप में भारतीय जनता पार्टी सफल होगी, एनडीए सफल होगी और फिर से देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी होंगे। ये जितने रामो बामो सामो दामो झामो ये विपक्ष के लोग हैं ये निश्चित रूप से हिंद महासागर में समा जाएंगे। कल का सुखद होगा परिणाम? एक मिनट बाबा, कल का चुनाव परिणाम सुखद होगा? निश्चित सुखद होगा बाबा। राज्य के जो चुनाव के नतीजे दिख रहे हैं, जो परिणाम दिख रहे हैं, इसको लेकर के जो एनडीए के लोग हैं, बीजेपी के लोग हैं, काफी दबाव में लगता है कि बीजेपी को इस बार केवल राजस्थान मध्य प्रदेश में नहीं पूरे देश में हार का सामना करना पड़ेगा। ये भी आप ही के माध्यम से हमने पहले कहा था कि जो ये जुमलेबाज लोग हैं, नौटंकीबाज लोग हैं, पूरे देश को जुमले से पाट दिया और जुमला दे करके नाना प्रकार का प्रलोभन और जुमला दिया इन लोगों ने, तो इनकी अब चलने वाली नहीं है। अब ये समय हमारा गठबंधन का है और आदरणीय राहुल गांधी अगले प्रधानमंत्री के रूप में इस देश को स्वीकार होगा और ये देश स्वीकार करेगा कि हमारे अगले प्रधानमंत्री राहुल गांधी। लेकिन चौबे जी कह रहे हैं कि कल का चुनाव परिणाम सुखद होगा। अरे चौबे जी ने क्या किया इस क्षेत्र के लिए सर्वविदित है। चौबे जी तपोसंखी व्यक्ति हैं। आज उनको गांव में चौपाल लगाने की याद आई है क्या? जब नहर का पानी नहीं था उन दिनों हमारे गांव के किसान मर रहे थे पानी बगैर, उस समय हमारे आदरणीय मंत्री जी कहाँ थे? आज वो गांव में चौपाल लगा रहे हैं। ये ढकोसलेबाज कि अब ढकोसलेबाजी नहीं चलने वाली है क्षेत्र में। तो सर एक लाइन में, कल जब चुनाव परिणाम आएंगे तो बीजेपी में मातम बनेगी? हाँ बिल्कुल बनेगी, बिल्कुल बनेगी। हम यहाँ पटाखा फोड़ेंगे। बक्सर का पटाखा पूरे हिंदुस्तान में जाएगा इसका शोर।